मित्रों नमस्कार, आपका स्वागत करता हूं आपके YouTube चैनल में। YouTube चैनल का नाम आयुर्वेदिक पौधों का ज्ञान है। आज हम लोग जिस विषय पर बात करेंगे वो 4 विषय होंगे। मेडिसिनल यूज, पौधा कहाँ मिलेगा, पौधे को कैसे तैयार करते हैं, पौधे का ध्यान कैसे रखते हैं, इन चारों बातों पर आज ध्यान देंगे। आज के समय में जो भी बीमारी सबसे ज्यादा हो रही है उस पर सबसे ज्यादा कार्य करता है ये पौधा। इसीलिए मेरी नज़र में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण पौधा है। मित्रों, पिछली बार हम लोगों ने जिस पौधे के बारे में बात किया था वह पौधा काला धतूरा का था। आज हम लोग जिस पौधे के बारे में बात करेंगे उस पौधे को साइंस में कहते हैं धतूरा इनाकलेसिया और आम भाषा में हम लोग इस पौधे को धतूरा कहते हैं। हम लोग इस पौधे के फल फूल से पूजा भी करते हैं। आइए धतूरा के मेडिसिनल गुणों के बारे में बात करते हैं। बीज और पत्तियों का उपयोग कुत्ते की तरह खांसी जो आती है उसमें इस्तेमाल किया जाता है। दमा और श्वास के रोगों में भी इसका उपयोग किया जाता है। पौधे के केंद्रीय वाहिनी तंत्रिका तंत्र में क्रियाशील होता है। हृदय की अनियमित धड़कन को ठीक करने में गुणकारी पौधा माना जाता है। अब बात करते हैं ये पौधा कहाँ मिलता है। यह पौधा आपको जंगल, रोड के किनारे, खाली प्लॉट में, किसी लॉन में मिल जाएगा। पौधे को कैसे तैयार करें? पौधे को बीज के माध्यम से तैयार किया जाता है। मित्रों, मैंने आप लोगों को अपने पिछले वीडियो में बताया था कि आप बीज के माध्यम से लगा सकते हैं। बाकी मैं अपने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, आप वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं। पौधे का ध्यान कैसे रखें? इस पौधे में एक बात जरूर ध्यान रखें, पौधे के आसपास पानी ना लगे, नहीं तो पौधा मर जाएगा। वैसे मैंने अपने पिछले वीडियो में विस्तार से बताया है, आप जरूर देखें। आइए हम लोग पौधे को पास से देखते हैं और छू कर महसूस करते हैं। मैं आप लोगों से निवेदन करता हूँ कि आप लोग शेयर जरूर करें। मित्रों, ये पौधों की पत्तियां हैं। जैसे दोस्तों पिछली बार मैंने आपको बताया था कि काला धतूरा की पत्तियों में हल्की सी कटिंग होती है। ये धतूरा है, इसमें कटिंग नहीं होती है। इसकी पत्तियां गोल मिलेंगी आपको, एकदम प्लेन होती हैं। इन दोनों पौधों में यही अंतर है। बाकी फ्लावरिंग में हल्का काला पत्ता होता है काले धतूरे का और इसमें ग्रीन होता है। बस इतना ही अंतर है। फूल दोनों के वैसे ही होते हैं, सेम फूल होते हैं, सेम फल होता है दोनों पौधों का। इसको भी लगाने की विधि मैंने आपको पीछे बता दिया है, उसी विधि से इसको लगा सकते हैं। थैंक यू मित्रों, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन जरूर बजाएं। थैंक यू।